हेलो गाइस, तो क्या आप ऐसे ही परेशान हैं? क्या आपको भी स्विगी का ऑर्डर आता है और आप पे फ़ोन में रिंगटोन नहीं बजती है? तो घबराइए मत, हम आज आपको बताएंगे कि आप अपने रिंगटोन को कैसे एक्टिवेट कर सकते हैं। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं मुझे स्विगी का एक ऑर्डर आ रहा है और मेरे फ़ोन में रिंगटोन नहीं बज रही है। तो बेसिकली ये किस लिए होता है, मैं पहले इसको आपको समझा देता हूँ। बेसिकली ये होता है कि जब भी आपका जो स्विगी का एप्लीकेशन है वो बैकग्राउंड में रन होना चाहिए। बैकग्राउंड में अगर नहीं रन होगा तो आपको जो भी नोटिफिकेशंस आएंगी उसका बेल आपको नहीं बजेगा। मतलब आपका अगर बैटरी जो है वो सेविंग मोड में रहेगा तो आपके बेल जो भी आएगी, जो भी ऑर्डर्स आएंगे जिसके बेल बजनी चाहिए वो नहीं बजेगी। तो उसके लिए हमें बहुत एक सिंपल सा प्रोसेस करना है। अपने बैटरी को जो है या तो आप सेवर मोड से बंद कर दीजिए या फिर सबसे बढ़िया ऑप्शन ये है कि आप इस पर्टिकुलर स्विगी पार्टनर ऐप को बैटरी ऑप्टिमाइजेशन से हटा दीजिए। मतलब जब आपकी बैटरी सेव मोड पे हो तो आपका ये पर्टिकुलर एप्लीकेशन जो है ये बंद ना हो, ये बैकग्राउंड में हर वक्त चलता रहे। तो इसके लिए हमें बहुत सिंपल सा एक प्रोसेस करना है। तो आइए हम चलते हैं। उसके लिए सिंपल सा एक प्रोसेस है जो कि आप जब अपना नोटिफिकेशन बार आप नीचे से ऊपर करेंगे तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पे अलर्ट आ रहा है कि स्विगी ऐप इज़ नॉट वर्किंग। हम यहाँ पे क्लिक कर लेते हैं। हम यहाँ पे क्लिक करके आ गए हैं। अब हम यहाँ पे अपने डायरेक्टली सेटिंग में आ चुके हैं, मतलब बैटरी ऑप्टिमाइजेशन के सेटिंग में आ चुके हैं। अब यहाँ पे हम वो सारे एप्लीकेशन ओपन कर लेंगे जो हमारे फ़ोन में इंस्टॉल्ड है। यहाँ पे हम जाएंगे, ऑल पे क्लिक करेंगे, ऑल ऐप्स पे आ जाएंगे। तो ये सारे एप्लीकेशन हमारे खुल गए। अब इसमें हम स्विगी का पार्टनर ऐप ढूंढेंगे। तो ये बेसिकली हमारा स्विगी का पार्टनर ऐप रहा। हम इसको क्लिक करेंगे, क्लिक करके ओपन कर लेंगे। यहाँ पे आप देख सकते हैं दो ऑप्शंस आ रहा है, ऑप्टिमाइज और डोंट ऑप्टिमाइज। ऑप्टिमाइज का मतलब यह है कि रिकमेंडेड है बेसिकली कि ये मोबाइल रिकमेंड कर रहा है कि आप अपने बैटरी को सेव करिए। लेकिन आप अगर डोंट ऑप्टिमाइज करना पड़ेगा आपको। यहाँ पे आप देख रहे हैं कि डोंट ऑप्टिमाइज करने पे एक आपको बेसिकली एक तरीके से वार्निंग दी जा रही है कि आपका बैटरी बहुत जल्दी ड्रेन होगा। लेकिन आप डो नॉट ऑप्टिमाइज पे ही क्लिक करके इसको डन करेंगे तभी जाके आपका प्रॉपर एप्लीकेशन चल पाएगा, तभी आपको नोटिफिकेशन आ पाएगी। तो हम यहाँ पे डो नॉट ऑप्टिमाइजेशन कर देंगे। ठीक है, अब हमने सिंपल सा स्टेप फॉलो कर लिया और यहाँ पे जब भी आप ऑर्डर आएगा हमें यहाँ पे अपना एप्लीकेशन पे सुनाई देगा। इसके अलावा एक और सिंपल सा प्रोसेस है जो मैं आपको बता देता हूँ। वो सिंपल सा है कि आप अपने सेटिंग्स में जाइए, अपना आप सेटिंग ओपन कर लेंगे। सेटिंग ओपन करने के बाद अगेन आप ऐप में जाएंगे। ऐप्स में आ गया मैं। ऐप्स में जाने के बाद आप मैनेज ऐप्स में जाएंगे। अब ये सारे एप्लीकेशन जो मेरे फ़ोन के अंदर इंस्टॉल्ड है। अब यहाँ पे आप स्विगी पार्टनर ऐप ढूंढेंगे। स्विगी पार्टनर ऐप मेरा यहाँ पे, तो मैं स्विगी पार्टनर ऐप को क्लिक करके ओपन कर लूँगा। अब यहाँ पे आप देखिए, यहाँ पे ऑप्शन है आपका बैटरी सेवर का। अब बैटरी सेवर पे मैं क्लिक करूँगा और इसको मैं कर दूंगा नॉट रेस्ट्रिक्शंस। मतलब जो भी रेस्ट्रिक्शंस इस पे है वो नहीं रहेगी। बस ये सिंपल सा एक प्रोसेस है। अब रेस्ट्रिक्शंस नहीं है और जब भी मेरे ऑर्डर आएंगे आप देख सकते हैं ऑर्डर आ रहा है और बेल बज रही है। बहुत ही सिंपल सा ये प्रोसेस है। आपको ये 2 स्टेप्स फॉलो करने हैं और आपके ऑर्डर्स पे बेल बजेगी।